मेरा नाम रेमन है और मेरी राइट थंब में सॉफ्ट टिश्यू स्वेलिंग की प्रॉब्लम थी और ये मतलब काफ़ी टाइम से थी। मैंने ऑलरेडी एक बार इसके बारे में मतलब इसकी ऑपरेशन करा चुकी हूँ, बट ये दोबारा से होगी। बट मुझे डॉक्टर घोष के बारे में पता चला और यहाँ पे मुझे मतलब काफ़ी अच्छा लगा और मुझे अभी 4 डेज ही हुए हैं और मुझे काफ़ी मतलब बेटर फील कर रही हूँ और स्टाफ भी काफ़ी अच्छा था और काफ़ी कोऑपरेटिव स्टाफ था। थैंक यू सो मच।